क्यों सिरामिक एसोसिएट मुझे सिरामिक प्लेट देने के लिए मुझे छींक की बहुत प्रॉब्लम थी। जब मैं सुबह उठती थी तो छींक मुझे बहुत आती थी। तो जब से सिरामिक प्लेट आई मेरे पास है तब से मैं रात को अपने बेड के पास रख कर सोती हूँ। तो जैसे वो प्रॉब्लम मेरी सॉल्व हो गई। दूसरा, मैं ब्यूटिशियन हूँ तो मैं हेयर स्प्रे का यूज़ करती हूँ। तो उससे मुझे दिक्कत होती थी, सांस नहीं ले पा रही थी। तो वो सिरामिक प्लेट मैं अपने पास लटका कर रखती हूँ हेयर स्प्रे के टाइम पे। तो वो प्रॉब्लम से भी मुझे छुटकारा मिल गया है। तो मैं आप सभी लोगों से यही बोलूँगी कि आप लोग भी सिरामिक प्लेट यूज़ करो और स्वस्थ रहो। थैंक यू।